ये कचौड़ा का फ़ोन है, इसमें हम चार्जिंग जैक लगाएंगे। इसमें चार्जिंग जैक की प्रॉब्लम है, जो दिखने में ऐसा दिखेगा। चार्जिंग जैक लग चुका है, अब देख सकते हैं चार्ज हो रहा है। इस तरीके से फ़ोन चाहिए तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। अभी से हम पूरा कस के उसके बाद से आपको दिखाते हैं। ये अभी पूरी तरीके से चार्ज नहीं है।